किसान भी ट्रैक्टर सेल के लिए जो गाय ट्रैक्टर है स्वराज का 744 एफई ट्रैक्टर है। 4 स्टार रिवर्स पीटीओ पावर स्टीयरिंग और ट्रैक्टर के बारे में पूरी डिटेल ट्रैक्टर की वीडियो डालो। सबसे पहले देख सकते हैं आप 45 HP का बड़ा ट्रैक्टर साथ में म्यूजिक में और 750/16 के पिछले टायर 14 करीब में बच रहे हैं। बॉस कंपनी का 3 सिलेंडर का लाइन पंप लग रहा है। सेंटर का बॉक्स साथ में किसान भी ट्रैक्टर है और ट्रैक्टर के फिल्टर उल्टर बहुत बढ़िया, इंजन बिल्कुल ओके कंडीशन का है। डॉक्यूमेंट्स पेपर पूरे कंप्लीट है। पीछे दिखा दो तो हाइड्रोलिक और इंस्ट्रूमेंट डबल डिस्ट्रीब्यूटर लग रहा है। 540 का पीटीओ है और 2000 है 18 kg हाइड्रोलिक की क्षमता है। गुडियर की चारों टायर लग रहा है बहुत ही बढ़िया नया कंडीशन की। ट्रैक्टर बहुत ही अर्जेंट में सेल के लिए आ चुका है और ट्रैक्टर की मदद से रोटावेटर, कंप्यूटर, माजा, रीपर मशीन सब पर किसान भी ट्रैक्टर काम करता है। ट्रैक्टर जो बहुत ही अर्जेंट में सेल के लिए आ चुका है। मॉडल की बात करें, मॉडल 2014 का मॉडल है ट्रैक्टर। ये किसान भैया इस ट्रैक्टर किसान में फाइनेंस करा पाएंगे मात्र 1,40,000 में ट्रैक्टर फाइनेंस हो जाएगा। ट्रैक्टर सेल के लिए आ चुका है चंडीगढ़ पंजाब से। ट्रैक्टर किसान भी सेल के लिए आ चुका है बहुत ही अर्जेंट में। ट्रैक्टर जो है ये बहुत ही बड़ा ट्रैक्टर है जो कि कल्टीवेटर भी चलाता है, रूटावेटर भी चलाता है, टीलर पे हैरो, कराहा, ट्रॉली सब पर किसान भी ट्रैक्टर काम करता है। और ट्रैक्टर मालिक का नंबर टाइटल में दे दिया जाएगा। ट्रैक्टर सेल के लिए आ चुका है चंडीगढ़ पंजाब से। ट्रैक्टर मालिक का नंबर दे जाएगा। ट्रैक्टर सेल हो जाने के बाद ट्रैक्टर मालिक का नंबर जो हटा देता है ट्रैक्टर सेल हो जाने के बाद में।